ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के मशहूर शिरका हशर गाजी ट्रांसपोर्ट के लिए कंक्रीट पंप ऑपरेटर चाहिए जिनकी सैलरी 1800 प्लस 200 टोटल सैलरी 2000 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इसके लिए सऊदी रिटर्न, गल्फ रिटर्न और फ्रेश हजरात भी रब्ता कर सकते हैं। ये 2 साल का वीजा है। रिहायश, मेडिकल, ट्रांसपोर्ट बजिम्मा कंपनी होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। अल खालदी मैन पावर सर्विसेज, ऑफिस नंबर 1, फर्स्ट फ्लोर, अली आर्किड प्लाजा, 6 रोड, रावलपिंडी। फोन नंबर 034592944006, 0315484874। ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस, फोन नंबर आपके सामने आ रहा है, आप लोग इनसे रब्ता कर सकते हैं।